अफसोस के साथ ये बताना पड़ रहा है कि आज सारी मैचेस रद्द हो गई हैं। छिलके में फूड नहीं है, खिलाड़ियों का खेलने का मूड नहीं है। ओए लेटे लेटे क्या करे, करना है कुछ काम। काम करने का मन तो नहीं है, फिर भी कर लेते हैं। ए फिसल फिसल, ले ले, जल्द सो बापू। मेरे भी मूड का मीटर डाउन है काके, पर लाइफ में सुस्ती नहीं मस्ती होनी चाहिए। स्विमिंग करे? नॉट टुडे। तो रस्सी पे झूला झूले? नो।